हेलो। अरे भाई तुम्हारे घर पे शेर आ रहा है। क्या शेर आ रहा है? भागो, शेर आ रहा है। अरे अरे शेर वो नहीं, शेर ना खाना खाने आ रहा है बस। खाना खाने? हाँ भाई। अच्छा ठीक है यार, हमारे घर में शेर खाना खाने आ रहा है। शेर खाता क्या है? जानवर। यार नहीं, ये हमारी बच्ची ऐसी है, इसको थोड़ी खाएंगे। जी आप कौन? आप ही जो हमारे घर में खाना खाने आने वाले थे? हाँ खाना खाना है भैया। आ जाओ। तो शेर भाई आप क्या खाओगे? पालक पनीर और रोटी। ठीक है। अभी बना के लाती हूँ। रूही ये लो। शेर जी ये लो खाना। मम्मा और रोटी। और अभी कितनी रोटी खाओगे आप? 40 और खाऊंगा भी।